अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। दोस्तों, ये पंजाबी बिटल में है, लाल मक्खी चीना कलर है और इसके पीछे दोनों मेल है। ये फॉर सेल के लिए है और ये हनुमानगढ़ ज़िला राजस्थान के अंदर है और बाटी गोड परमपुर उपलब्ध है। माशाल्लाह बहुत ही बेस्ट कलर है। ये कलर बहुत ही मुश्किल से मिलता है, आप देख सकते हो। ये अपने इंडिया में कम ही पाया जाता है। लाल मक्खी चीना है, ये ज़्यादातर तो पाकिस्तान के अंदर पाया जाता है। ये फॉर सेल के लिए है और जिस भाई को लेना हो तो मुझे व्हाट्सअप कर सकता है। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 9680979941 और नीचे स्क्रीन पर भी मेरा नंबर दिया चुका है, आप मेरे से बात कर सकते हो। ये फॉर सेल के लिए है और ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, क्योंकि सबसे पहले बेस्ट क्वालिटी के बकरे और बकरियों की वीडियो अब तक पहुंचे। और जिस भी भाई को कितना भी माल चाहिए वो ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट पे मिलेगा भाई। ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट का जितना भी माल हो इंशाल्लाह मिल जाएगा भाई। और फॉर सेल के लिए है बकरी, जिस भाई को भी चाहिए कहीं पे भी इंशाल्लाह ट्रांसपोर्ट करवा देंगे। और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकन के बटन को दबाएं, क्योंकि सबसे पहले बेस्ट क्वालिटी की बकरियां जो बकरे हो वीडियो आप तक पहुंचे। ये 6 दंत फीमेल है और माशाल्लाह बच्चे बहुत शानदार है। इसके पीछे दोनों मेल है, वाइट टाक में, बच्चे भी वाइट टाक में और बकरी भी वाइट टाक में।